नमस्कार मुलांनो लर्न मराठी मैथ्स मध्ये तुमचे स्वागत आहे आज आपण इयत्ता 5वी मध्ये धडा 16 वा शिकणार आहोत चला तर तो सुरू करूया मी आहे नदी मैं एक नदी हूं आई एम मा अ रिवर माझा जन्म पर्वतावर होतो पर्वत मींस पर्वत मींस माउंटेन ओके तो पहाड़ों में मेरा जन्म होता है मला अनेक ओढ़े यून भेटता तो मुझे बहुत सारे स्मॉल स्ट्रिंग्स धाराएं मिलती है त्या ओढ़ मी मोटी होते और बिकॉज ऑफ दिस स्मॉल स्ट्रिंग जॉइनिंग मी आई ग्रो बिगर मैं बड़ी होती जाती हूँ इतर नद्या मला यून मिलता अदर रिवर्स ऑल्सो कम एंड मर्ज विथ मी ओके okay? सो so ऐसे नदी बड़ी बड़ी होती जाती है बहुत प्यारी लग रही है ना मेरी अब ये है इसके मराठी डिफिकल्ट वर्ड्स उसका हिंदी मीनिंग इंग्लिश मीनिंग और मराठी सिनोनिम समानार्थी शब्द सो नदी सरिता जन्म उत्पत्ति पर्वत डोंगर गिरी ओढ़े उपनदी भेटता एकत्र होता विशाल मोटी विशाल नद्या सरिता मेता एकत्र एक होता ओके okay? मानसे धरण बांधों मला अड़ौता पीपल विल डांस टू स्टॉप मी क्योंकि वो वाटर अदरवाइज फ्लड हो जाएगा और आजू बाजू के गांव में चला जाएगा और तो इसीलिए वो डैम बांध के पानी रोक देते हैं माझा वीज तैयार करता और फिर उस पानी से बिजली बनाई जाती है क्या विजेवर कारखाने चलता वो ही इलेक्ट्रिसिटी यूज करके फैक्ट्री चलती है शेतातील पंप चलता खेतों में पंप भी चलते हैं पीने साथ पानी का उपयोग करता और ये पानी पीने के लिए भी यूज किया जाता है ऐसे नदी के बहुत सारे फायदे हैं। अब ये देखो ये इतना बड़ा डैम बना हुआ है इतने सोर्स से पानी आ रहा है तो जब भी आप कोई रिवर पे विजिट करने जाते हो यू हैव टू बी केयरफुल यू शुड बी नोइंग कि डैम खोलने के कौन से टाइम्स हैं, क्योंकि तो कभी कभी ये चीज हमें पता नहीं होती है नदी में पानी नहीं होता है और हम नदी के बीचों बीच जाके खड़े हो जाते हैं और उसी वक्त अगर डैम छोड़ दिया तो बहुत फोर्स से पानी शुरू हो जाता है सो वाइल प्लेइंग इन द रिवर यू शुड बी वेरी केयरफुल एंड यू शुड नो ऑल द डिटेल्स अबाउट द रिवर द डैम्स वो सारी चीज लेट्स गो अहेड ये है इसके मराठी वर्ड्स हिंदी मेंग, इंग्लिश मेंग में इंग्लिश में एंड सिलोन में उड़िया मारते धावते आय I आयरन उंच कड्यावरून वेगाने कोसळते आय फॉल cliffs. धबधब्याच्या रूपाने पर्वतावरून खाली येते आय come डाऊन द माउंटन लाईक वॉटरफॉल पर्वत उतारावरून मी सपाट मैदानी भागात येते I फ्लो फ्रॉम द माउंटन स्लो टू द फ्लॅट लँड सपाट मीन्स फ्लॅट

आपको इंडियस इंडस वैली सिविलाइजेशन होगा तो उसमें आप देखोगे कि बहुत सारे सिविलाइजेशन रिवर के बाजू में ही फ्लरिश हुए हैं क्यों? लैंड गेट्स फर्टाइल पीपल गेट अबेंडेंट वॉटर एंड ऑल्सो नेविगेशन टू वॉटर वॉज वेरी इजी दैट टाइम बहुत सारे सिविलाइजेशन रिवर के बाजू में ही रिवर के आसपास ही फ्लरिश हुए हैं

थैंक यू टू द रिवर ये मराठी वर्ड्स इंग्लिश में हिंदी मीनिंग इंग्लिश मीनिंग एंड मराठी सीनॉ नेम मंदम सैड तो कुछ अच्छा नहीं लगता है उसे दुख है उसे मैं सगड़ा उपयोगी पड़ते आई एम यूजफुल टू एवरी यदि पीपल थ्रो डर्टी वॉटर एंड कार्बेज जिसको माइक्रो सर्हीमान से मजा प्रवाहात सांड पानी सांड पानी निष डर्टी वॉटर सोर्टा कचरा करता मला प्रदूषित करता दे पोलियोट मीन सो so, ये ये चीज हमें रोकनी चाहिए ओके okay? सो so, ये है मराठी सीना वस्त्या छोटी गावें शहरें हवाना जादूषित होते हैं। जब मैं ह्यूमन सेटलमेंट जहाँ पे लोग रह रहे उधर से जा रही हूँ छोटे गांव से जा रही हूँ सिटीज से जा रही हूँ आई बिकम मोर पोलिटेड क्योंकि तो लोग कचरा डाल देते हैं उसमें तरी मैं पुढ़े पुढ़े जात रहते स्टिल आई कीप मूविंग फॉरवर्ड मैं कु ही थाम आई नेवर स्टॉप

रिवर और फिर जब ये फ्लड आता है ये सब रिवर फिर से बाहर डाल देता है या नॉइस पोल्यूशन हो या वाटर पोल्यूशन हो सॉइल पोल्यूशन हो सो मच ऑफ गार्बेज वी एज डूइंग इट इसका है, है Meaning difficult words. Paani tansai ya hai. Zapaani zapoon wapra. Tansai means shortage. There is a water shortage. Use water carefully. Kese pingi? Paani titana tumala have teurich paani glass madhe While drinking, take only as much water as you need in your glass.

आप पूरा कम्प्लीट पानी कम, पानी पी लो धो लो और फिर से पानी भर दो अगर उसमें पानी है और वो थ्रो कर रहे तो यू आर वेस्टिंग वॉटर पाना सा पाइप न वापरता वहां ने भूलिया कपड़ा ने खसू गया डू नॉट यूज पाइप टू वॉश वेहीक वाइफ देन लिटर वेट क्लोथ नहीं तो बहुत सारा पानी वेस्ट हो जाता है गलारे न तापोड़ तो दुरुस्त करूं ध्यान पाने अच्छी ताकि भरलेस वेज बंद करा सिक्स लीकिंग गलारे में स्लिकिंग टैप्स क्विकली टर्न ऑफ द टैंक व्हेन इट्स फुल नहीं तो पानी भर भर के वेस्ट हो जाता है बादली पानी लोन भांगे कपड़े धुआं न वहाँ का ठोर नकाम यूज and टू वॉश डिशेस एंड tap running. बहुत सारे लोगों को आदत होती है कि टैप ओपन और फिर वो बर्तन मांचने देते हैं इतना वेस्ट हो जाता है अगर आपके पास कोई हेल्पर दीदी है अगर वो ये चीज कर रही है, तो आपको उसे बताना चाहिए कि आप ऐसे मत करो भांडे पानी धोन टोन धुआ दाद घसताना न शुरू का बाउल ऑफ वॉटर टू वॉश युअर फेस टर्न ऑफ द टैप्रशवर खाता शात घे पानी बाया घलू ना घाला आफ्टर स्कूल डोट वेस्ट लेट ओअर वॉटर इन युअर बॉटल टू प्लांट प्लांट को डाल दीजिएगा तो इस तरह से हमने एक्सप्लेनेशन कंप्लीट किया नाउ आफ्टर दिवाली आई एम प्लानिंग आई एम प्लानिंग टू हैव अ क्वेश्चन आंसर्स फॉर द सेम सो नेक्स्ट सेशन में हमारे प्रश्न उत्तर होंगे आई होप आपको ये सेशन समझा है डू लाइक शेयर सब्सक्राइब और कहिए हर हर महादेव